महाराज जी, एक दुविधा है। जैसे हम पूजा पाठ या माला जप करते हैं तो उसी दौरान बीच में अगर किसी की आवाज देना, बच्चे का रोना आए तो हम निरंतर पूजा करते रहना चाहिए? नहीं, काम के लिए अपने दोबारा से पूज्य जन आने पर पूजा रोक देनी चाहिए। जैसे अपने पूज्य वयोवृद्ध कोई संत अतिथि कोई, तो फिर भगवान को प्रणाम करके पूजा रोककर उनका आदर करे, उनको जलपान की व्यवस्था करे, फिर उनसे प्रार्थना करें कि हम पूजा कर रहे थे। जन साधारण की बात अलग है। घर में बच्चा रोने लग गया, इसी समय हम अकेले हैं। पूजा छोड़कर बच्चे को संभालना चाहिए। बच्चे में भगवान है, वो असंतुष्ट हो रहे हैं। यहाँ तो मूर्ति में भगवान है, वो तो चैतन्य भगवान है। तो चैतन्य भगवान को पहले दूध पिलाए, दुलार करे और फिर अपने भगवान की आकर पूजा करे। सही पूछो ना, जब ये भावनाएं बनने लगती है ना, तो सब में हमारे भगवान है। उस समय कोई पूछ रहा है तुमसे तो भगवान ही पूछ रहे हैं, राधा। उत्तर दे दिया, फिर राधा।